कल राहुल गांधी का बयान आया मणिपुर को लेके कि ये जो मणिपुर का पैटर्न है ये बीजेपी आरएसएस इनके मतलब पॉलिटिक्स का नतीजा अगर पॉलिटिक्स का नतीजा नहीं होता तो प्रधानमंत्री जी लक्षद्वीप में जा सकते एक सीट का हिसाब करने के लिए लक्षद्वीप में जा सकते लेकिन अब तक डेढ़ साल हो गया प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं जा सकते राहुल गांधी मणिपुर पहुंच गए हाँ और भी विपक्ष के नेता मणिपुर पहुंच गए वहां के लोगों से बातचीत जाकर करते हैं वहां की वेदना समझ लेते हैं लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री लक्षद्वीप जाकर बैठते हैं समुद्र तट पर हाँ और वहां बैठकर मालदीव के साथ झगड़ा करते हैं लेकिन मणिपुर में जो चाइना के लोग घुस गए हैं उनसे पंगा लेने की हिम्मत बीजेपी और आरएसएस में नहीं है तो राहुल गांधी जी ने गलत क्या बोला है राजनीति तो है ना कौन सी राजनीति है ये राजनीति देश हित की नहीं है राष्ट्र हित की नहीं है ये राजनीति सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की चुनाव की राजनीति है बोलिए लक्ष्य बगा राम मंदिर हा विषय जर फडणवीस यांना लक्ष करण्याचा वाटत असेल महाराष्ट्रात शिवसेनेला तर मला असं वाटतं फडणवीस यांनी गेल्या तीस पस्तीस वर्षातला राम मंदिर लढायचा इतिहास समजून घ्यावा फडणवीस यांनी आधी स्वतःची खुर्ची सांभाळावी ज्या पद्धतीनं त्यांना अपमानित करून अर्धवट उपमुख्यमंत्री केलेलं आहे ना त्याच्यावर ते त्यांनी पाहावं मी जे म्हणतो या महाराष्ट्रामध्ये एक फुल दोन डाऊटफुल यांचं सरकार सुरू आहे बरं का आणि हे जे एक फुल आहेत ते सुद्धा राहणार नाहीत आणि दोन डाऊटफुल उपमुख्यमंत्री आहेत आता देवेंद्र फडणवीस हे मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री सुद्धा पूर्ण नाही आहेत त्यासुद्धा वाटेकरी आहेत त्यांनी त्याच्यावर बोलावं राम मंदिराच्या संदर्भात शिवसेनेचं योगदान काय आहे या जगातला प्रत्येक हिंदू जाणतो तेव्हा देवेंद्र फडणवीस नव्हते गोधडीमध्ये होते सगळे मध्ये रांगत होते काय काय सांगतात ते राम मंदिरावर आणि तुम्ही काय प्रश्न विचारता राम मंदिरावर आम्हाला त्यांना विचारा प्रश्न तुम्ही कुठे होतात म्हणून दरपोक पळून गेले हे लोक मैदान सोडून पळून जाणाऱ्या लोकांनी अयोध्येच्या मैदानातून पळून जाणाऱ्या लोकांनी या पळपुट्याने शिवसेनेच्या राम मंदिरातील योगदानावरती प्रश्न विचारावे ही संघ आहे स्वतःची नामर्दानगी लपवायची आणि दुसऱ्याच्या शौर्यावरती बोट दाखवायचं बरे का हा हा रामाचा अपमान करतायत ते हा बोले मोठा शक्यता आहे असा महाराष्ट्र कक्षाला फोन आला मुंबई ते गुजरात या चार अज्ञात तरुण होते मी बघा हे जे आहे कोणते तरुण होते काय होते ते मला माहिती आहे आमच्याकडे माहिती सगळी आहे राम मंदिर ओढून त्याची धमकी देणारे विश्व हिंदू परिषदेचे कार्यकर्ते होते त्याने मुसलमान नावं घेतली होती, होती। आणि राम मंदिर ओढून घ्यायची धमकी देत होते या देशामध्ये लोकसभा निवडणुकीआधी अशा प्रकारे धार्मिक तेढ निर्माण करून खरं का अशा प्रकारे धार्मिक तेढ निर्माण करून निवडणुका जिंकायच्या किंवा निवडणुकांना सामोरं जायचं हे भारतीय जनता पक्षाचं षडयंत्र आहे ठाकरे कुटुंबाच्या सुरक्षेची जबाबदारी केंद्र है ही सरकार है। केंद्र सरकारची आहे महाराष्ट्रामध्ये जे डाऊटफुल सरकार आहे त्यांची नाही ते सुडानं पेटलेलं सरकार आहे ही जबाबदारी केंद्र सरकारची आहे ज्या पद्धतीनं ठाकरे कुटुंबाचं संरक्षण शिवसेना नेत्यांचं संरक्षण काढून घेतलेलं आहे त्याच्यामुळे ही सगळी जबाबदारी उद्या भविष्यात काय घडलं तो ही केंद्रा ची महाराष्ट्र की है, मिली है जानकारी, के को जानकारी है, मिली है, मा... के के का, है, जानकारी है तो उसके ऊपर एक्शन लीजिए ना हमको क्यों सवाल पूछ रहे हमने बार बार कहा है जिस तरह से ठाकरे परिवार की सुरक्षा में कमी की है ये कौन सी राजनीति है हम उसे डरने वाले नहीं है शिवसेना और शिवसेनी ठाकरे परिवार की सुरक्षा के लिए हमेशा तयार है, ना ना है ना कि एक लक्षात घ्या की उद्या मी कालही सांगितलं उद्या चार वाजता वरळी डोम येथे माननीय उद्धव ठाकरे आणि काही कायदे यांची महापत्रकार परिषद आहे त्याच्यामध्ये तुमच्या सगळ्या प्रश्नांना उत्तरं मिळतील आणि देशभरातल्या पत्रकारांना मग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया असेल किंवा प्रिंट मीडिया असेल त्यांना आम्ही उद्या आमंत्रित केलेलं आहे त्यांच्या समोर हा जो निकाल राहुल नार्वेकरांनी दिलेला आहे त्या संदर्भात खुली, खुली चर्चा होईल आमच्यामध्ये हिंमत आहे खुली चर्चा करण्याची पर शगर नहीं आप सगा नदी बोली चर्चा की बात की है, है देखिए कल चार बजे वरिड़ी में जो मुंबई का सबसे बड़ा एक सभागृह है हॉल है वहाँ हमने एक ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस वो जनता के लिए भी खुली है और देश के सभी पत्रकार चाहे हमारे विरोधी हो चाहे और कोई हो सबके लिए खुला है आप आइए और हमारी बात सुनिए कि जिस तरह से ये न्याय की धज्जियां उड़ाई है ये लोगों ने जिस तरह से एम एल के जो पिटिशन है उस बारे में संविधान की धज्जियां उड़ाई है इस सरकार ने और केंद्र सरकार ने भी उस बारे में हम जनता के साथ डायलॉग करना चाहते हैं और पत्रकारों के साथ डायलॉग करना चाहते हैं इंडियन सिनेसोसिएशन ने भी कहा था कि हम बॉइकआउट करेंगे मैं कुछ नहीं कहूंगा देखिये अब पाकिस्तान के साथ लड़ाई का मुद्दा खत्म हो गया है तो चुनाव से पहले ये हमारी भाजपा की सरकार मालदीव के साथ झगड़ा करना चाहती है मालदीव के साथ जिसके पास खुद के आर्मी नहीं है पुलिस फोर्स नहीं है उनके साथ भारतीय जनता पार्टी देश को दिखा रहे हैं कि हम मालदीव के साथ झगड़ा कर रहे हैं मालदीव के साथ युद्ध कर रहे हैं जिस देश को आर्मी नहीं है उनके साथ संघर्ष करेंगे और यहाँ चुनाव में वोट मांगेंगे अरे मालदीव में चाइना घुस गया है और म्यांमार म्यांमार और चाइना के पूरे उग्रवादी मणिपुर में घुस गए हैं आप उनको पहले बाहर निकालिए सर अयोध्या में जो मंदिर का इनोग्रेशन होने वाला है वहां पे अयोध्या कांग्रेस कौंग्र, जो पार्टी है वहां की वो जाएगी बट जो टॉप लीडरशिप है दिल्ली में वो नहीं जाने वाली है कैसे क्या देखना उसमें <coughs> राम मंदिर में राम मंदिर की इनग्रेशन में अगर यूपी कांग्रेस जाएगी अगर जाना चाहती है तो जाना चाहिए निमंत्रण है राम राम थोड़ी भारतीय जनता पार्टी की प्राइवेट प्रॉपर्टी है राम सभी के है ना सबको जाना चाहिए जिनको जिनको बुलाया है उसने भी जाना चाहिए और जिनको नहीं बुलाया है वो लोगों ने भी जाना चाहिए ये कौन देने वाले है इन्विटेशन राम मंदिर का ये कौन है हाँ एक बीजेपी का, का कार्यालय बनाया क्या अयोध्या में ये बीजेपी कार्यालय है कि हमारे पार्टी के ऑफिस में किसने आना चाहिए नहीं आना चाहिए आ? ये राम मंदिर है ये सबका है राम और सबको जाना चाहिए कौन कहा भाजपा नारा का होता मंदिर वही बनाऊंगे बनाएंगे जाकर देखिए मंदिर वहां बन गया है का नहीं बन गया है जिस जगह पर मंदिर बनाने की बात चल रही थी वहां मंदिर नहीं बना है वहां से चार किलोमीटर दूर मंदिर बना है वो तो कोई भी बना सकता था लेकिन हम उस उसमें भेद नहीं करना चाहते जहाँ हम मंदिर बनाने की बात कर रहे थे वहां मंदिर नहीं बना है वो डिस्प्यूटेड प्लेस आज भी वैसे ही है मंदिर बना है वहां से तीन किलोमीटर दूर ये सबको मालूम है लेकिन हम उसके ऊपर बात नहीं करेंगे उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने बात करनी चाहिए जाएंगे ना, ना। हम हम जाएंगे ना हम जाएंगे ना मंदिर में ना जी जी। मंदिर की बात न्याय यात्रा में हम सब जुड़ जाएंगे प्रियंका गांधी भी कहीं ना कहीं दिखाई नहीं हुई उसमें बीजेपी कह रही है कि ये भारतीय जनता पार्टी को क्या करना है आपने अडवाणी साहब को बुलाया क्या अयोध्या में हमने पूछा प्रियंका जी कांग्रेस पार्टी की एक प्रमुख नेता है मुझे लगता है यात्रा बहुत लंबी है बड़ी है हम सब लोग किसी न किसी मोड़ पर उस यात्रा में शामिल होंगे